परिवार घर के जवान बेटे की मौत पर बिलख रहा है और सदमे में भी है, क्योंकि बेटे को मौत के घाट उतारने वाला खुद उसका पिता है। मामला मथुरा के मांड का है, जहां के नगलाभुरा गांव के रहने वाले 21 साल के निर्मल की उसी के पिता सुरेश ने गोली मारकर हत्या कर दी। दरअसल सुबह ही सुरेश और उसके बेटे निर्मल के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया। कुछ ही देर में बात इतनी बढ़ी कि नौबत मारपीट तक आ गई। इसी बीच पिता सुरेश ने गुस्से में अवैध तमंचे से बेटे को गोली मार दी, जिससे निर्मल की मौके पर ही मौत हो गई। इसके बाद कोहराम मच गया, भीड़ जुट गई। इसी बीच पिता सुरेश मौके का फायदा उठाकर फरार हो गया। वारदात की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जांच शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक घरेलू विवाद के चलते हत्या की गई है। वहीं घर वालों से पूछताछ की जा रही है, साथ ही फरार आरोपी की तलाश में दबिश दी जा रही है। लेकिन घरेलू विवाद के चलते हुई इस वारदात के बाद से इलाके में हर कोई स्तब्ध है।